जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। तो साथियों, आज हम लेके आए हैं आपके लिए आंध्र प्रदेश के लोक नृत्य। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से एक क्वेश्चन, चाहे भारत में कोई सा भी एग्जाम हो, एक क्वेश्चन पक्का ही पूछा जाता है। तो क्वेश्चन ये है कि पहला है कुंभी नृत्य, दूसरा है सिद्धि माधुरी, घंटा मर्दला, बुट्टा बोमालू, भाम कल्पम, दप्पू, तपदा गुल्लू, लंबाड़ी, वीरनाट्यम, गोवी, डंडारिया, बोनालू और मधुरी। ऐसी शानदार ट्रिक और कॉन्सेप्ट सीखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।